India. It's the largest fair in South Asia for this safety and health and safety industry. We'll see all products which are required for workplace safety, industrial safety, and anything to do with and all the latest technologies, innovations which have happened in the sector, you'll see in this fair. This fair, which we started in 11 years back in a small manner, and it really has shaped up really well with 300 exhibitors coming at this fair. And this will have exhibitors from across various countries as well as India, domestic exhibitors and international exhibitors. And ye fair Hindi mein chala, anybody wants in Hindi or can continue in English? So I'll continue in English, yeah? So Hindi also. So ye jo fair ho raha hai hamara, ye humne ek fair ke hisab se nahi, sirf ek safety carnival hai jo apne government ka purpose hai, jaise hum safe work practices फॉलो करें, इसलिए हमने ये फेयर किया हुआ है. इसमें ना कि जस्ट एग्जीबिशन है, वी हैव कॉन्फ्रेंसेज, वी हैव प्रोडक्ट शोकेसेस, वी हैव डेमोन्स्ट्रेशन, वी हैव इनोवेशन जोन, वी हैव डूइंग अवार्ड्स. तो बहुत कुछ हम लोग ये शो में कर रहे हैं 3 दिन में. और ये पहली बार एक 3 दिन हो रहा है, बिकॉज ये एक सेगमेंट है बहुत बड़े पैमाने पे ग्रो हो रहा है. ये इट्स गोइंग टू बी $18 million इंडस्ट्री बाय 2030, अराउंड 12% CAGR, विच इज very fast growth considering our GDP growth at about 6.5-7%. So we are double of that. So adoption bhi bahut ho raha hai. So let me introduce the panelists who have joined me for this media briefing. Yahan pe mere paju mein baithe hai Sanjay Kumar ji, who is head of safety and quality for Mumbai Metro. Then we have next to him Mr. Devidas Gore, who is director of DISH for the state of Maharashtra. Then unke baju mein Hemant Sapra ji hai, who is president of SAMA, which is Safety Appliances Manufacturers Association, जो हमारे पार्टनर्स हैं, जो 11 साल से इवेंट कर रहे हैं, हम उनके साथ मिलकर कर रहे हैं. और उनके बाजू में बैठे पंकज जैन, जो हमारे सीनियर ग्रुप डायरेक्टर, ही इज ऑल्सो द डिजिटल हेड फॉर इन्फॉर्म मार्केट्स इन इंडिया. और मेरे राइट साइड पे बैठे हैं डॉक्टर अजीत सालवी जी, डेप्टी चीफ इंजीनियर सीवरेज ऑपरेशन एट PMC. एंड ऑफकोर्स नेक्स्ट टू हिम वी हैव दीपेश शाह, हु इज ईसी मेंबर एंड मेंबरशिप हेड एट SAMA. तो ये सारे पैनलिस्ट एक्सपर्ट्स हैं यहाँ पे. एंड अदर साइड की ये 3 दिन का फेयर है, एंड ये B2B फेयर है. सो यहाँ पे आपको मैन्युफैक्चरर्स मिलेंगे, और जो आने वाले ऑडियंस हैं वो सारे सेफ्टी हेड्स हैं, अलग अलग कॉर्पोरेट्स से जो सेफ्टी अप्लायंसेस करते हैं, एडमिन हेड्स होंगे आपके, डीलर्स डिस्ट्रीब्यूटर्स रहेंगे. सो अलग अलग ये जो है, और ये सारी प्रोडक्ट्स बाद में मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगी फॉर यूजर्स. तो लेट मी हैंड ओवर द माइक टू ईच वन ऑफ देम. ओके, ये एक Q&A हम लोग बाद में करते हैं, लेकिन अभी मैं सिर्फ आपको बताइए कि इसमें 300 से ज़्यादा कंपनीज ब्रांड्स है, और ओवर दिस 18 कंट्रीज से एग्जिबिटर्स है, एंड हैविंग 8,000 विजिटर्स आने वाले, ट्रेड विजिटर्स ये 3 दिन में आने वाले इशू में. या जस्ट पास ऑन द माइक डॉक्टर साहिब से मैं पास करता हूँ. आई वुड लाइक टू say very congratulate in the market. So I would like to be very brief. Say, as I said, the particularly occupational safety and hazards, all health and safety, it is generally treated as a very serious topic, very tension wala mamla. But these people have converted it into a carnival. That is a very, really a good thing. And not only that, particularly, I appreciate that they have arranged for the fashion show, along with safety equipment. So this will cultivate the habits of the safety into the all workers and employees, and it will become a habit. It will become a habit. So that is what the expected. Here, buyers are coming for the visit. Sellers are already there in the booth, and experts are there in the conference hall. So all knowledge will be there, practical knowledge will be there, and buyers will be also. So it will be a really win-win situation. Everybody will get something out of that. And that is going to be the output of this 3 days conference, and that is what expected. I would like to give the best of luck for this conference and congratulate you for all. Thank you. Thank you so much. Sanjay Kumar. Good morning, everyone. Sorry, I say a little choke up due to throat infection while traveling in North Hudson. Basically, I thanks Pharma Market for bringing manufacturer and
the organizations who need the safety equipment at one platform and making the them understand the need of the organizations so that both can interchange their views, both can achieve ultimate goal of achieving the workplace safety. Every organization works continuously to achieve workplace safety. Occupational, this is a process. For the last 13 years, they have been continuously working to bring, to generate such platform and bringing all the interested parties at one platform. So this year also, a large number of buyers, sellers from different countries have come together, will exchange their views and will definitely benefit from one another, and they will enhance the safety culture across the nations. Thank you so much. Good morning. I am from Director, Industrial Safety and Health Department. The role of my department is to enforce the provisions of Access Act 1948. And in this act, there are different provisions to secure the safety of the workers. So when worker is working in the factory, different duties are required. So what types of different new innovations are there that should be well known to the factories? That's why this exhibition is arranged. I hope that this exhibition will be helpful to all the industrialists and workers also. I wish all the best to them. Thank you. Thank you. Sapra ji. Good morning. I am Hemant Sapra, President of Safety Appliances and Manufacturers Association of India. What Infarma has been doing for us in the past 11 years is promoting safety, educating safety. And this exhibition, ये जो exhibition करा है इन्होंने, ये जो करते आ रहे हैं 11 साल से, ये एक platform है जहाँ पे कि end user और manufacturer आपस में मिलते हैं. आज सुबह जब इसका inauguration हुआ है, एक बड़ा अच्छा example है उसका. आज सुबह जो inauguration हुआ है, बड़ा एक नई सोच सामने आई कि इंडिया के अंदर में हमारे जो बच्चे हैं, सबसे ज़्यादा दिमाग हिंदुस्तान के बच्चों का. पूरी दुनिया को अगर मैं देखूँ, 200 देशों की बात करूँ, इट इज़ वेरी क्लियर फ्रॉम इफ यू सी द आईटी साइड, कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर जो इंडिया में मैनेज और बनते हैं वो दुनिया में कहीं नहीं बनते. तो ये चीज़ इन्हीं बच्चों के दिमाग को अगर हम हमारी इंडस्ट्री की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या नया करना चाहिए जो दुनिया में एग्जिस्ट ही नहीं करता, उसको बनाया जाए, ये सोच आज सुबह आई है. अपने मुंबई मेट्रो के HSE हेड, उनकी तरफ से ये सोच आई और उसने हम सबको सोचने में मजबूर कर दिया कि वाकई ही हमारे पास इंडिया में इतना टैलेंट है, हम क्यों ना नई चीज़ें बनाएं जो दुनिया में कहीं नहीं बनती. सो यहाँ मैन्युफैक्चरर्स भी हैं, यहाँ पे इंड्यूजर भी हैं. सो आई एम वेरी श्योर इसके ऊपर में हम लोग काम करेंगे और अगले 2-3 साल में इसका रिजल्ट भी देंगे. तो दिस इज द काइंड ऑफ प्लेटफॉर्म जो इनफॉर्मा हम सबको प्रोवाइड. पंकज. थैंक यू. सो यू नो माई सेल्फ पंकज जैन, आई एम द सीनियर ग्रुप डायरेक्टर एंड डिजिटल हेड फॉर इनफॉर्मा मार्केट्स इन इंडिया. आई जस्ट टेक द पॉइंट दैट हेमंत ब्रॉट अप. ओके, सो आई एम नॉट श्योर हाउ मेनी ऑफ यू आर अवेयर, 30% ऑफ एम्प्लॉइज ऑफ माइक्रोसॉफ्ट इन द US आर इंडियंस. Okay, that is the kind of talent we have, as you rightly brought up. Okay, the global CEO of Microsoft is an Indian. The global CEO of Google is an Indian. Right? So that is the kind of talent we produce. And coming to the event, the journey of this event actually started in 2012 from Nehru Center. And there we had 40 brands participating. And today we have 300 plus brands from 18 different countries. As Yogesh said, 8,000 visitors. We are expecting 50 plus speakers, 100 plus delegates. And then in the evening we have a
fantastic award function, and along with the award we have the safety fashion walk. That's all we have currently here. I think we should open it up for questions now. Just Dipesh, you want to say something? Thank you. शो में इंडस्ट्रियल सेफ्टी तो है, वर्कफोर्स सेफ्टी भी है, बट यहाँ पे होम सेफ्टी के भी प्रोडक्ट्स हैं। कुछ स्टॉल है जहाँ आप विजिट करेंगे तो अपने घरों में कैसे सेफ, अपनी फैमिली कैसे सेफ रह सके, और कैसे उनका डे टू डे एक्टिविटी में कुछ टूल्स ऐसे यूज करें जिससे उनको इंजरी ना हो, ऐसे भी टूल्स हैं। एक नया डायमेंशन है ये शो का जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। और एक छोटी चीज़ जो अभी मैंने बताई कि उत्तराखंड में जो 41 वर्कर्स को रेस्क्यू कर रहे हैं, तो उसको गेयरअप करने के लिए जो टूल्स चाहिए जो अभी हो रहा है, मे भी अपने को गुड न्यूज़ देखते हो, मे भी आज शाम को आ जाएगा कि वो 41 वर्कर जो उत्तराखंड में फंसे हुए हैं उनको रीइंफोर्स या सपोर्ट किया हुआ है हमारे एसोसिएशन सामा के मेम्बर्स ने। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि सेफ्टी अप्लायंसेस के जो यहाँ पे एग्जिबिट है उन्होंने अच्छे गैस दिए हैं उनको रेस्क्यू करने के लिए। तो एक जस्ट यहाँ पे जो इशू देख रहे हैं इसमें मैंने ग्लोबली वहाँ पे अभी मतलब न्यूमैटिक रेस्क्यू कटर्स, रेस्क्यू स्प्रेडर्स वगैरह हैं जो अर्थक्वेक वगैरह में यूज होते हैं, जो इंडिया ने अभी फायर ब्रिगेड में अडॉप्ट किया है, जो अभी रेस्क्यू सर्विसेज की वो प्रोडक्ट्स लेके गई है, उससे ये डेफिनेटली बाहर निकालने में बहुत सुविधा कर रहे हैं। बहुत कुछ चीज़ें हैं उसमें, टेक्निकली हम बात कर सकते हो डिफरेंट सिचुएशन के बारे में, लेकिन हम मेन एक टास्क है कि हम लोग नॉर्मली क्या होता है कि मोबाइल जमाने में हम लोग 1G, 2G, 3G, 4G और ये शो में आप देखेंगे कि 5G से भी बढ़कर सब प्रोडक्ट्स लगे हुए हैं, एकदम इंटरनेशनल क्वालिटी प्रोडक्ट्स हैं। काइंडली मैं जो रिक्वेस्ट करूँगा टीम को, आप लोग भी अपने नॉलेज के लिए विजिट करना, कहाँ ना कहाँ आपकी इंडस्ट्री, आपकी प्रेस या आपकी मीडिया कंपनी को भी हेल्प करेगा, क्योंकि आप लोग इंडिया के कोने में जाते हो। Questions now, I think all the speakers have spoken, so floor is open for questions to Mumbai Metro line works, जो बस वाला मेरी कार्य कर सकती है। मुंबई में अभी currently total 12-13 लाइनें under construction है, और मुंबई में एक मेट्रो लाइन कंस्ट्रक्ट करना एक अपने आप में एक बहुत बड़ी चैलेंज है, ड्यू टू वेरियस कंडीशंस। सो ऑल द ऑर्गेनाइजर्स हु आर इन्वॉल्व इन कंस्ट्रक्शन ऑफ दिस प्रोजेक्ट, दे आर टेकिंग ड्यू केयर इंश्योरिंग दैट नॉइज पॉल्यूशन विद इन कंट्रोल हो, डस्ट पॉल्यूशन विद इन कंट्रोल हो, तो जितने भी स्टैंडर्ड्स गाइडलाइंस हैं वो सारे फॉलो करते हुए वहाँ सेफ्टी के लिए ये पीपी जो है दिस इज अ लास्ट रिसोर्ट टू इंश्योर वर्कर सेफ्टी। सेफ्टी एक केवल काम जो करते हैं उन्हीं के लिए नहीं, सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट तो सेफ्टी जो हमारे एनवायरनमेंट के साइड बराबर है डिसाइड कर, जो हमारे सिस्टम को यूज कर उनकी सेफ्टी हमारी सबसे बड़ी प्रायोरिटी, और उसके लिए हम सारी एक एक टीम, हम हमारी सारे टीम के अंदर जितने भी इम्प्लॉय, चाहे वो इम्प्लॉय है या थर्ड पार्टी कॉन्ट्रैक्टर, दे आर अलाइन टू वर्क इन, उनकी सेफ्टी को हम इंश्योर करें, और उसके रिजल्ट है कि जिसके आज तक सेल्स ऑपरेशन कोई भी एक भी फैटलिटी, चाहे वो कंप्यूटर्स का या इम्प्लॉइज का, कुछ भी हमारे मुंबई में तो लाइन वन में नहीं हुआ, वो हमारी बिगेस्ट अचीवमेंट है। सिमिलरली लाइन पे बाकी सारे लाइनें दे आर वर्किंग, रेलवे सेक्टर में सेफ्टी एविएशन और रेलवे दो ऐसी सेक्टर है कि सेफ्टी के लिए इज द कोर वैल्यूज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, उसमें कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते।
तो दिस इज आवर सेल्फ पॉइंट। मेरा सवाल ये था कि सेफ्टी का तो ऑलरेडी मेट्रो में हो या रेलवे में आप देख सकते हो, लेकिन जो नई चुनौती सामने खड़ी है हेल्थ को लेकर, पॉल्यूशन को लेकर, और पीएमसी और स्टेट गवर्नमेंट जो बार बार गाइडलाइन दे उनको कितना फॉलो किया जाता है, या फ्यूचर में इस तरीके की प्रॉब्लम से निपटने के लिए क्या स्टेप सारे गाइडलाइंस फॉलो होते हैं, मैक्सिमम वर्क्स लाइट हाउस में होते हैं, इंश्योरिंग की नॉइज पॉल्यूशन विद इन स्पेसिफाइड लिमिट है, और ट्रैफिक अरेंजमेंट को नॉर्मल पैसेंजर्स के अभी रोड ट्रैफिक को डाइवर्ट करना, प्रॉपर एडिकेट करना, वो सारे इंश्योर होते हैं। तो ऑल द गाइडलाइंस आर बीन फॉलो सारे और इंश्योरिंग की आम पब्लिक को मिनिमम डिस्टर्बेंस को इनकन्वीनियंस है, नो डाउट बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन कुछ इनकन्वीनियंस आए। आई कैन रिमेंबर जब हमारी लाइन वन बन रही थी, मैं पिछले 13 साल से लाइन वन, लेकिन जब बन रही थी तो बहुत सारे डिस्टर्बेंस थे, ट्रैफिक कंजेशन बाय द मेजर चैलेंज, लेकिन वही जब एक बार ऑपरेशनल हो गया नाउ पीपल आर डिलाइटेड नॉट ओनली टू कम्यूट बट टू एक्सपीरियंस द ट्रैवल एक्सपीरियंस, और वो भूल गए कि जो मुझको तकलीफ हो, तो बनाने के समय तकलीफें पब्लिक आम पब्लिक को जो साइड में रोड ट्रैफिक है उनको थोड़ी जरूर होती है, बट इट इज ओनली फॉर द कंस्ट्रक्शन। कोई भी प्रोजेक्ट 3 to 4 years लगभग होते हैं ऐसे बैठे थे, बट आफ्टर दैट वंस इट बिकम्स ऑपरेशनल उसके बाद पीपल गेट्स एडवांटेज ऑफ साइड। हमारे लाइन में अबाउट वी को फोर पर पैसेंजर कमेंट कर सकते हैं, पैसेंजर फैसिलिटी देयर कमोट हैज बीन इन्वॉल्व बिकॉज जो कनेक्टिविटी है इंक्रोज लाइन टू हमारे लाइन वन को डी नगर पे कनेक्ट करता है, लाइन 7 वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पे गोदावली स्टेशन को कनेक्ट करता है, तो कम्यूटर की इन्हांसमेंट कम्यूट एडवाइज को इन्हांस किया गया और उससे दोनों और 9 to 7 ओवरऑल लाइन वन होता है। आई कुड नॉट गेट यू Your question is pertaining to the pollution department, and I am enforcing the battery tag light in Kota. So, you not know better to comment to on these questions to you. But being as a citizen, what I can say that it is the everybody's responsibility that they should be aware of that what they should do and what they should not do in respect of pollution. That's my appeal to you. ये जो सर का क्वेश्चन है, अभी 2 वीक पहले रेगुलेशन एक सर्कुलर जारी हुआ है महाराष्ट्र में, जहाँ कंस्ट्रक्शन हो रहा है
वहाँ पे लेंट लगाना है, जो आपका डस्ट है बेसिकली वो सिलिकोसिस जो कैंसर होने का वो डस्ट के जो हैजर्ड है उसको रिड्यूस करने के लिए भी पहले ही गवर्नमेंट और स्टेट ऑफ महाराष्ट्र ने सर्कुलर जारी किया। अभी आप देखेंगे तो मुंबई में जितना नए बिल्डिंग्स हो कंस्ट्रक्शन में है तो आप देख रहे हैं ग्रीन कलर की नेट पूरी बालकनी में लगाई जाती है जिससे क्या है कि डस्ट बाहर नहीं निकलता। तो जो हेल्थ का डेफिनेटली एक स्टेप लिया गया है, बहुत कुछ करना है। तो मैंने बोला डेफिनेटली पोल्यूशन की जो बात की तो अभी दिल्ली में हमारे यहाँ मेंबर हैं जो एक्सटेंसिवली पोल्यूशन से लड़ने के लिए अच्छे मास्क बना के इंटरनेशनल क्वालिटी यूरोपियन स्टैंडर्ड एंड अमेरिकन स्टैंडर्ड से जो अप्रूव है वो मास्क प्रोवाइड कर रहे हैं, जिससे अभी एटलीस्ट कंज्यूमर जो मास्क है तो उसको कम रिटर्न होगा। और एक लास्ट क्वेश्चन उनका था हेल्थ ऑफ द वर्कर, तो बहुत कुछ इधर हेल्थ के बारे में भी है। जैसे एक मैं एग्जाम्पल देगा कि जो वर्कर्स लोड उठाते हैं कि गोली उठाते हैं तो उनको बैक पेन होता है, अगर आप 5-8 साल की बात देखेंगे तो अभी नया इनोवेशन मतलब काम कर रही है यूनिवर्सिटी IIT के साथ और जहाँ पे सेफ्टी बेल्ट ऐसे हैं कि जिससे वर्कर को उतना बैक पेन नहीं हो, जो लॉन्ग टर्म में इवन भी मोर लाइक एवरेज ऑल्सो बहुत क्या नीचे झुकना पड़ता है उससे अभी उस पर इनोवेशन आ रही है काम हो रहा है। तो काफ़ी छोटी छोटी चीज़ें हम ये जो इंडस्ट्री है हमारी सामान वर्कर्स की हेल्प पे हम काम कर रहे हैं। डस्ट पोल्यूशन इज बाउंड टू हैपन जब कंस्ट्रक्शन हो, या तो हम प्रोग्रेस करना छोड़ दें। अगर मुझे कंस्ट्रक्शन करनी है तो धूल तो होगी सर, अब उसको हम कितना कंट्रोल कर सकते हैं सिर्फ वही एस्पेक्ट है। उसके लिए उन्होंने बताया जैसे रात में काम ज़्यादा करा जाए, आई एम श्योर मैंने दिल्ली में मेट्रो बनते देखा था, आई एम फ्रॉम दिल्ली, तो वहाँ पे रात को जो भी ट्रक साइड से बाहर निकलते तो उनके पहियों को धोया जाता है क्योंकि ट्रक के पहिए अगर सड़कों पे चलेंगे तो बाहर धूल फैलाते हुए चलेंगे। तो इस तरह के स्टेप्स मेट्रो आई एम श्योर कि आज से नहीं जब से बननी शुरू हुई दिल्ली में तब से ये सारे स्टेप्स लिए जाते हैं ताकि धूल कम से कम उड़े, साइड के ऊपर में पानी का छिड़काव पैदा होता है। बट सब वेयर देयर इज नो पेन देयर इज नो गेन, बच्चा भी जब पैदा होता है माँ को दर्द बहुत होता है मगर उसके बाद उसका जीवन ये एक नेचुरल फिनोमेना है और उसके साथ वी विल हैव टू लिव विद इट। Said, I think even government is trying to do something not related to this, but अभी आज पढ़ रहा था मैं, आई थिंक दिल्ली में भी आर्टिफिशियल रिंग की बात की है जिससे डस्ट सेटल हो जाए। आई थिंक दीज आर थिंग्स विच आर गवर्नमेंट ऑल्सो लुकिंग इन टू इट। ऑफकोर्स हमारा शो इज मोर अबाउट ऑक्यूपेशनल हेल्थ एंड सेफ्टी, वर्क प्लेस सेफ्टी, बट आई थिंक ऑफकोर्स दिस इज अ प्राइमरी कंसर्न। आई नो मुंबई दिल्ली जैसे बड़ी सिटी में पोल्यूशन इज अ बिग कंसर्न जो होगा। जैसे यहाँ पे प्रोडक्ट्स जो जैसे पेशी ने बताया यहाँ पे प्रोडक्ट्स अवेलेबल है और ये हमारे जो शो की ये जो हमने बताया था 10-11 साल पहले कि सेफ्टी कल्चर कैसे प्रमोट किया जाए उस पर ये शो किया था। सो ये एज मीडिया फ्रेंड्स यू आर देयर, आपने हमको सपोर्ट किया इतने साल से तो ये चाहिए बाहर प्रमोट किया। यहाँ पे सारे सेफ्टी रिलेटेड प्रोडक्ट जो है यूनिक प्रोडक्ट्स आपको यहाँ पे शो में मिलेंगे। इससे पोल्यूशन रिलेटेड भी है, पोल्यूशन से भी कैसे बचाया जा सकता है वो भी प्रोडक्ट्स आपके। तो प्लीज़ पास दिस मैसेज, यूज दिस अपॉर्चुनिटी एंड थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस हियर। एंड आई थिंक ये हमारा डिनर लिस्ट है, अगर आपको किसी वन ऑन वन कुछ सवाल पूछना है तो ये भी अवेलेबल है। सो प्लीज़ कैरी ऑन द इंटरेक्शंस, बट थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग एंड लुक फॉर टू सिक्योर सम ऑफ अदर इवेंट्स ऑफ इन्फॉर्म मार्केट्स। थैंक यू सो मच।